How are you all? I hope you guys are doing fine, right? I am Professor K.U. Sanghvi and I welcome you to Jekisha classes. Firstly, a warm welcome to all of you to this particular revision series of CS Executive Financial Management subject. Today, we will be starting with the first chapter of your entire syllabus, and that is leverages. A very small chapter, ekdam chota chapter hai, and this is one of the most favorite chapters of students, okay? The reason is, this is simple. तो चलिए शुरू करते हैं first chapter जिसका नाम है leverages, okay? अब leverages में सर हमें कौन से points discuss करने हैं? दोस्तों, in this chapter हम इतने सारे points cover करेंगे. सबसे पहले discuss करेंगे something called as variable cost and fixed cost. उसके बाद discuss करेंगे something called as operating expenses, financial expenses. उसके बाद contribution, उसके बाद profit volume ratio, cost volume ratio. उसके बाद the most critical point, income statement. After that, leverages का meaning discuss करेंगे and then operating leverage, financial leverage and combined leverage, जो तीन type of leverages है. And lastly, we will finally conclude the chapter and with that, the entire chapter will get over. Okay? तो इतने सारे points discuss करने हैं. अब एक doubt आएगा कि sir, ये leverages meaning इतना last में क्यों आ रहा है? मतलब इतना बाद में क्यों आ रहा है? उसके पहले इतने सारे points क्यों? तो दोस्तों, leverages का meaning समझने के लिए हमें सबसे पहले इन सब points का meaning समझना जरूरी है. इसीलिए चलिए शुरू करते हैं सबसे पहला पॉइंट दैट इज वेरिएबल कॉस्ट एंड फिक्स्ड कॉस्ट. ओके, क्विकली रिकैप करते हैं ये सब क्या होता है. ओके, एंड देन वी स्टार्ट विद द मोस्ट क्रिटिकल एस्पेक्ट दैट इज लेवरेजेस मीनिंग इनकम स्टेटमेंट, ये सब पॉइंट्स. ओके, ऊपर वाले जो भी पॉइंट है इनकम स्टेटमेंट के ऊपर, ऑल दीज आर जस्ट स्मॉल स्मॉल पॉइंट्स, एक एक पॉइंट है जो हम अच्छे से रिवाइज करेंगे. ओके, ये वीडियो दोस्तों, बिफोर वी स्टार्ट विद द रिविजन, ये वीडियो आपको काम आएगा to revise one day before your exams, okay? एक दिन पहले ये पूरा chapter revise करने में आपको help करेगा this particular video, okay? This particular video will be helpful to you guys one day before exam. Exam के एक दिन पहले अगर ये पूरा chapter एक बार quickly revise करना है, so this will be helpful. तो चलिए शुरू करते हैं without wasting much time, okay? Starting with the first point, variable cost and fixed cost. अब variable cost क्या होता है sir? Fixed cost क्या होता है? दोस्तों, variable cost is the cost which depends on the number of units produced or sold. बराबर, number of units you produce or sell, उस पे depend करेगा, ये हमारा variable cost. Sir, example, example दोस्तों, इसका best example is raw materials. Okay, जैसे जैसे number of units produced या sold बढ़ते हैं, बराबर, जैसे number of units produced rather बढ़ते हैं, वैसे वैसे raw materials का requirement भी बढ़ता है. So overall, variable cost per unit will remain same, but the total variable cost will go on increasing जैसे-जैसे आप ज़्यादा units produce कर रहे हो. So जैसे-जैसे number of units produced or sold बढ़ते जाता है, आपका variable cost भी बढ़ता है. And that is the best quality of variable cost. Variable cost is called as product cost. Variable cost is called as product cost. And इसीलिए अब क्यों इसको product cost बोलते हैं? Because it is dependent on the number of units produced or sold. Okay? Similarly, fixed cost is the cost which does not depend on the number of units produced or sold. आप जितना भी units produce करते हो या sell करते हो, fixed cost is not dependent on that. इसका best example is rent. अगर rent का एक example consider करें, तो अगर एक factory पकड़ूं, okay? If let us say there is a factory, and वो factory में I am paying, वो factory use करने के लिए I am basically paying rent to the landlord. अब वो factory में जितने भी number of units produce होते हैं या sell होते हैं, now rent will not be dependent on those units. बराबर, rent is not dependent on the number of units, rather rent is fixed per month या फिर per quarter या जैसे terms and conditions हो with the landlord. Okay, so rent is not related to the number of units produced or sold, and hence, my dear friends, it is called as a fixed cost. Okay, it will not change with every additional unit you produce. So conclusion, dosto, ye dono point ka ye hai ki variable cost is a product cost. It changes with every additional unit you produce, whereas fixed cost is a period cost. It is based on time period. It does not change with any number of units you produce or sell. I hope your first point clear hai. Quickly moving on to the next point, that is operating expenses and financial expenses. Dosto, operating expenses are those expenses which are necessary to run the business. Wo business chalane ke liye bahut zaruri hai ye sab kharcha karna. Now, sir, you will ask, sir, what are the various examples of this particular expenses? Okay, operating expenses ka example, you will find so many examples in your trading and P&L account. Barabar,
जैसे कि रॉ मटेरियल्स है वो आपका ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, एडवर्टाइजमेंट, वेजेस, सैलरीज, प्रिंटिंग, स्टेशनरी, कैरेज इनवर्ड्स, कैरेज आउटवर्ड्स, राइट, देन डेप्रिसिएशन, सो मेनी एक्सपेंसेस आर ऑपरेटिंग इन नेचर. मतलब अगर बिजनेस सक्सेसफुली चलाना है तो ये सब खर्चा करना जरूरी है. दीज आर ऑल ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस. दोस्तों इसके साथ साथ फाइनेंशियल एक्सपेंसेस भी है. सर व्हाट आर फाइनेंशियल एक्सपेंसेस? फाइनेंशियल एक्सपेंसेस आर दोज एक्सपेंसेस विच आर इनकर्ड बाय अ कंपनी टूवर्ड्स द प्रोवाइडर्स ऑफ फाइनेंस. जो भी इतने सारे प्रोवाइडर्स ऑफ फाइनेंस है, बराबर, अगर कंपनी को पैसा चाहिए तो कंपनी कैन रेज फ्रॉम इक्विटी शेयर होल्डर्स, ओके, द कंपनी कैन रेज फ्रॉम प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, द कंपनी कैन रेज मनी फ्रॉम डेट ऑल्सो, डिबेंचर होल्डर्स आ गया, बैंक लोन आ गया. तो इन सब से हम जो पैसा लेते हैं, वॉट एवर वी इनकर द कॉस्ट टूवर्ड्स देम इज कॉल्ड एज फाइनेंशियल एक्सपेंस. द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ दीज काइंड ऑफ एक्सपेंसिस आर इंटरेस्ट एंड प्रेफरेंस डिविडेंड. बराबर, इंटरेस्ट एंड प्रेफरेंस डिविडेंड ये दो कंपनी के फिक्स्ड फाइनेंशियल एक्सपेंसेस है. ओके, फिक्स क्यों? बिकॉज दे आर नॉट डिपेंडेंट ऑन द नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस्ड और सोल्ड, दे आर डिपेंडेंट ऑन टाइम पीरियड. दोस्तों प्रेफरेंस डिविडेंड इज पेड पर एनम, ओके, इंटरेस्ट इज यूजुअली पेड पर एनम, तो दीज आर बेस्ड ऑन टाइम पीरियड एंड हेंस दे आर फिक्स कॉस्ट. तो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेज दोज एक्सपेंसेज विच आर नेसेसरी टू रन द बिजनेस, फाइनेंशियल एक्सपेंसेज आर दोज एक्सपेंसेज विच आर इनकर्ड टूवर्ड्स प्रोवाइडर्स ऑफ फाइनेंस. आई होप ये चार पॉइंट्स क्लियर है अब तक. वेरिएबल कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस एंड फाइनेंशियल एक्सपेंसेस. उसके बाद स्टार्टिंग विद कॉन्ट्रीब्यूशन. कॉन्ट्रीब्यूशन, वेरी सिंपल पॉइंट, कॉन्ट्रीब्यूशन इज द पर यूनिट प्रॉफिट अर्न बाय अ कंपनी. ओके, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट, ओके, सेल्स कैन बी डिटरमाइंड पर यूनिट. वेरिएबल कॉस्ट इज अ प्रोडक्ट कॉस्ट, इट इज डिटरमाइंड पर यूनिट. तो सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट माइनस करेंगे तब जाके मिलेगा कॉन्ट्रीब्यूशन. कॉन्ट्रीब्यूशन इज द पर यूनिट प्रॉफिट अर्न बाय अ कंपनी. ओके, मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट. सो ओके, बाय द वे, द फॉर्मूला टू कैलकुलेट कॉन्ट्रीब्यूशन इज सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट. द फॉर्मूला टू कैलकुलेट कॉन्ट्रीब्यूशन इज सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट. उसके बाद द नेक्स्ट टर्म इज प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो एंड कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो. दोस्तों प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो एंड कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो गो हैंड इन हैंड. ओके, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो शोज हाउ मच परसेंटेज ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन वी आर अर्निंग ऑन सेल्स. बराबर, सेल्स का कितना परसेंटेज इज अवर कॉन्ट्रीब्यूशन. दोस्तों कॉन्ट्रीब्यूशन इज द प्रॉफिट. बराबर, तो ये रेशियो जितना ज्यादा उतना अच्छा, बिकॉज प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो शोज कि हम कितना कॉन्ट्रीब्यूशन कमा रहे हैं हमारे सेल्स पे, राइट. कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो शोज वेरिएबल कॉस्ट अपॉन सेल्स इन टू 100. अब वेरिएबल कॉस्ट, कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो शोज के हाउ मच इज द प्रपोर्शन ऑफ वेरिएबल कॉस्ट एज अ परसेंटेज ऑफ सेल्स. बराबर, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट कितना परसेंटेज है, दैट इज द मीनिंग ऑफ कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो. सो कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो फॉर्मूला इज वेरिएबल कॉस्ट अपॉन सेल्स इन टू 100. प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो फॉर्मूला इज कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स इन टू 100. ओके, अगर प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो इज 20%, कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो विल बी 80%. अगर कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो इज 70%, तो प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो विल बी 30%, बिकॉज बोथ आर अ पार्ट ऑफ सेल्स ओनली. ओके, सेल्स का दो टुकड़ा होता है दोस्तों, वेरिएबल कॉस्ट एंड कॉन्ट्रीब्यूशन. तो वेरिएबल कॉस्ट एज अ परसेंटेज ऑफ सेल्स इज कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो, कॉन्ट्रीब्यूशन एज अ परसेंटेज ऑफ सेल्स इज प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो. सो विद दिस माई डियर फ्रेंड्स, वी आर डन विथ 7 points इन ऑल. वेरिएबल कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट, ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, फाइनेंशियल एक्सपेंसेस, कॉन्ट्रीब्यूशन, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो एंड कॉस्ट वॉल्यूम रेशियो. 7 points खत्म हो चुके हैं. अब शुरू करते हैं द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर, इनकम स्टेटमेंट. उसके बाद लेवरेजेस, मीनिंग. उसके बाद द मोस्ट 3 क्रिटिकल टाइप्स ऑफ लेवरेजेस दैट वी विल बी डिस्कसिंग. चलो तो शुरू करते हैं दोस्तों विद समथिंग कॉल्ड एज इनकम स्टेटमेंट. ओके, नाउ एज यू कैन सी, ये मैंने ऑपरेटिंग लेवरेज में इनकम स्टेटमेंट समझाने के लिए पूरा बनाया है, एंड साथ साथ यहाँ पे फॉर्मेट भी समझा दूंगा. ओके, सो दिस वी विल बी डिस्कसिंग इन डिटेल इन द ऑपरेटिंग लेवरेज पार्ट व्हेन वी डिस्कस ऑपरेटिंग लेवरेज. बट इनकम स्टेटमेंट क्या होता है, सो दिस इज द एंटायर फॉर्मेट ऑफ एन इनकम स्टेटमेंट. ओके, सेल्स से शुरू होता है दोस्तों, खत्म होता है ईपीएस पे. ओके, सेल्स से वी विल स्टार्ट एंड इट विल एंड एट ईपीएस. ओके, तो चलो सबसे पहले वी हैव सेल्स. वही सेल्स में से अगर वेरिएबल कॉस्ट माइनस किया तो बचेगा कॉन्ट्रीब्यूशन. सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट विल गिव यू कॉन्ट्रीब्यूशन. कॉन्ट्रीब्यूशन ये इधर तक तो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके, कॉन्ट्रीब्यूशन जब पढ़ रहे थे तभी.
ओके उसके बाद फ्रॉम कॉन्ट्रीब्यूशन वी डिडक्ट फिक्स कॉस्ट, हम फिक्स कॉस्ट माइनस करते हैं दोस्तों फ्रॉम कॉन्ट्रीब्यूशन, एंड उसके बाद जो हमें मिलेगा दैट इज ईबीआईटी और ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स। अब सर इसको ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्यों बोलते हैं? सबसे पहले वेरिएबल कॉस्ट एंड फिक्स कॉस्ट ये दोनों खर्चे जो है दीज आर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, बराबर। हमारा कंपनी का जितना भी ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है वी विल डिडक्ट इन दिस पार्ट एंड देन व्हाट यू गेट इज ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स। सो इन अ वे सेल्स माइनस ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस विल गिव यू ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स। आई होप इधर तक क्लियर है। आफ्टर दैट फ्रॉम ईबीआईटी, बाय द वे सर फुल फॉर्म क्या है ईबीआईटी का? ईबीआईटी स्टैंड्स फॉर अर्निंग्स बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स। ओके, अर्निंग्स बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स, बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स। तो इंटरेस्ट माइनस करेंगे तो मिलेगा अर्निंग्स बिफोर टैक्स, उसके बाद टैक्स माइनस करेंगे तो मिलेगा प्रॉफिट्स आफ्टर टैक्स। एनपीएटी स्टैंड्स फॉर नेट प्रॉफिट्स आफ्टर टैक्स, बराबर। दिस इज द फाइनल प्रॉफिट ऑफ द कंपनी। उसमें से प्रेफरेंस डिविडेंड इज पेड टू प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, बराबर। तो जो प्रॉफिट बचेगा दिस कंप्लीटली नाउ बिलोंग्स टू इक्विटी शेयर होल्डर्स। उसके बाद यू डिवाइड दीज प्रॉफिट्स विद द नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स, यू डिवाइड दीज प्रॉफिट्स विद द नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स टू गेट ईपीएस, दैट इज अर्निंग्स पर शेयर। अर्निंग्स पर शेयर पे हमारा इनकम स्टेटमेंट खत्म होता है, राइट। सो दिस इज द एंटायर फॉर्मेट ऑफ इनकम स्टेटमेंट, दिस इज जस्ट अ रिविजन ऑफ द एंटायर इनकम स्टेटमेंट, बराबर। अब शुरू करते हैं विथ समथिंग कॉल्ड एज मीनिंग ऑफ लेवरेजेस। इनकम स्टेटमेंट तो हमने कर लिया डिस्कस, अब व्हाट डू यू मीन बाय लेवरेजेस? यहां से मेन कॉन्सेप्ट शुरू हो रहा है दोस्तों। नाउ स्टार्टिंग विथ लेवरेजेस, लेवरेजेस का दो मीनिंग है बेसिकली, बराबर। सर कौन सा दो मीनिंग है? द फर्स्ट मीनिंग ऑफ लेवरेजेस इज टू टेक एडवांटेज ऑफ समथिंग, ओके। लेवरेज मतलब टू टेक एडवांटेज ऑफ समथिंग। द सेकेंड मीनिंग इज लेवरेज शोज द रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल्स। दोस्तों ये वीडियो में हम दोनों मीनिंग्स डिस्कस करेंगे, ओके, इन डिटेल व्हेन आई एक्सप्लेन ऑपरेटिंग लेवरेज, बराबर। सो अभी से प्लान हमारा ये है, हम लेवरेजेस का मीनिंग पहले समझेंगे, फिर ऑपरेटिंग लेवरेज एकदम डिटेल में पढ़ेंगे। सिमिलर वेज में यू कैन ऑल्सो कैलकुलेट फाइनेंशियल लेवरेज एंड कंबाइंड लेवरेज। सो दिस इज हाउ वी विल हैव एन ओवरव्यू ऑफ फाइनेंशियल एंड कंबाइंड, बट ऑपरेटिंग लेवरेज पूरा कॉन्सेप्ट डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं सबसे पहले लेवरेजेस मीनिंग, ओके। एज आई टोल्ड यू देर आर टू मीनिंग्स, फर्स्ट टू टेक एडवांटेज ऑफ समथिंग। दूसरा मीनिंग दोस्तों लेवरेजेस का ये है दैट इट शोज द रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल्स, ओके। कभी कभी कैसा होता है ना, देर आर टू वेरिएबल्स, एक वेरिएबल तो इंडिपेंडेंट है बेचारा, बराबर, ऐसे का ऐसे ही है, ओके, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ एनीथिंग एल्स। नाउ देर कैन बी अदर वेरिएबल, ओके, दिस अदर वेरिएबल इज अ डिपेंडेंट वेरिएबल ऑन द फर्स्ट वन। मतलब सर अगर एग्जाम्पल लू दोस्तों, तो अगर आइसक्रीम की बात करें, ओके, अगर आइसक्रीम की बात करें, सो आइसक्रीम हैज अ रिलेशनशिप विद द टेम्परेचर ऑल्सो। जैसे जैसे क्लाइमेट में टेम्परेचर बढ़ता है वैसे सेल ऑफ आइसक्रीम्स इंक्रीजेस, बराबर। गर्मी बढ़ती है सो वी टेंड टू हैव मोर ऑफ आइसक्रीम्स, बराबर। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे सेल ऑफ आइसक्रीम विल ऑल्सो इंक्रीज। अब बेचारा सेल ऑफ आइसक्रीम तो चुपचाप बैठा था, बट बिकॉज द टेम्परेचर इंक्रीज द सेल ऑफ आइसक्रीम ऑल्सो इंक्रीज, ओके। सो यू कैन से दैट सेल ऑफ आइसक्रीम इज डिपेंडेंट ऑन द टेम्परेचर, बराबर। टेम्परेचर इज एन इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ओके। सेल ऑफ आइसक्रीम्स इज अ डिपेंडेंट वेरिएबल ऑन द टेम्परेचर, बराबर। टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तो सेल ऑफ आइसक्रीम भी बढ़ेगा, टेम्परेचर अगर कम होगा तो सेल्स ऑफ आइसक्रीम कम होगा, ओके। सो ये दोनों वेरिएबल्स, तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लेवरेज? लेवरेज दोस्तों ये हमें समझाएगा कि अगर टेम्परेचर एक्स परसेंट से बढ़ रहा है तो मेरा आइसक्रीम का सेल्स कितने परसेंट से बढ़ेगा, दैट इज द मीनिंग ऑफ लेवरेजेस। As I told you, leverage इसका meaning होता है that it shows a relationship between two variables, one independent variable, one dependent on that independent variable. If the independent variable changes, by how much will the dependent variable on that independent variable change? Okay? I hope दोस्तों meaning clear है. In detail discuss करते हैं operating leverage. Okay? So जैसे हमने लेवरेजेस का मीनिंग देखा, ओके, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट ऑन दैट इंडिपेंडेंट वेरिएबल, बराबर। इंडिपेंडेंट वेरिएबल चेंजेस तो डिपेंडेंट वेरिएबल चेंजेस बाय कितना, ये हम जानेंगे ऑपरेटिंग लेवरेज, फाइनेंशियल लेवरेज एंड कंबाइंड लेवरेज। दोस्तों हमारा जो इनकम स्टेटमेंट है ना, हमारा जो भी इनकम स्टेटमेंट है ना, इन दिस इनकम स्टेटमेंट देर आर वेरियस फैक्टर्स विच आर डिपेंडेंट ऑन द अदर फैक्टर एंड इंडिपेंडेंट फैक्टर्स भी है। तो ये जो तीन टाइप के लेवरेजेस है, ओके, ऑपरेटिंग लेवरेज,
फाइनेंशियल लेवरेज एंड कंबाइंड लेवरेज, बराबर ये जो तीन टाइप के लेवरेजेस है, ऑपरेटिंग, फाइनेंशियल एंड कंबाइंड लेवरेज, बराबर दिस शोज द रिलेशनशिप अमंग द वेरिएबल्स, वेरियस वेरिएबल्स ऑफ द इनकम स्टेटमेंट। अब क्या है सर, कैसे है, समझते हैं। सबसे पहला लेवरेज इज ऑपरेटिंग लेवरेज। सो लेट अस डिस्कस ऑपरेटिंग लेवरेज एकदम डिटेल में, पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझेंगे, एंड सिमिलरली यू कैन स्टडी द कॉन्सेप्ट ऑफ फाइनेंशियल लेवरेज एंड कंबाइंड लेवरेज ऑल्सो, बराबर। चलो शुरू करते हैं सबसे पहले ऑपरेटिंग लेवरेज। दोस्तों ऑपरेटिंग लेवरेज शोज और एस्टैब्लिशेस द रिलेशनशिप बिटवीन सेल्स एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स, ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स बोलो या फिर EBIT बोलो, ओके। सो ऑपरेटिंग लेवरेज शोज द रिलेशनशिप बिटवीन सेल्स एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स। अब दोस्तों शांति से, सेल्स एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स इन दोनों में से कौन सा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, कौन सा वेरिएबल डिपेंडेंट है दूसरे पे, ये आइडेंटिफाई करने की ट्राई करो, ओके। यू विल थिंक एंड यू विल आइडेंटिफाई दैट सर, यू विल टेल मी दैट सर, सर सेल्स है ना, सेल्स ये इंडिपेंडेंट है, सेल्स तो कभी भी बढ़ सकता है, कभी भी कम हो सकता है, बराबर। सेल्स सर इंडिपेंडेंट है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है ना सर, ऑपरेटिंग प्रॉफिट EBIT इज डिपेंडेंट ऑन सेल्स, बराबर। सेल्स इज द इंडिपेंडेंट वेरिएबल और इंडिपेंडेंट फैक्टर, ऑपरेटिंग प्रॉफिट इज डिपेंडेंट ऑन सेल्स, ऑपरेटिंग प्रॉफिट इज डिपेंडेंट ऑन सेल्स। चलो ठीक है, इधर तक ठीक है, क्लियर है। तो अब सेल्स इज इंडिपेंडेंट फैक्टर एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट इज अ डिपेंडेंट फैक्टर ऑन द इंडिपेंडेंट फैक्टर, सेल्स इंडिपेंडेंट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स डिपेंडेंट। चलो हैविंग दिस इन माइंड, नाउ हाउ विल वी अंडरस्टैंड कि ऑपरेटिंग लेवरेज क्या होता है। जैसे मैंने बोला कि लेवरेजेस का मतलब होता है अगर एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल चेंज होगा तो डिपेंडेंट वेरिएबल कितने से चेंज होगा, बराबर। अगर एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल चेंज होगा बाय एक्स परसेंट, देन बाय हाउ मच विल द डिपेंडेंट वेरिएबल चेंज। एज यू गाइस आइडेंटिफाइड कि सर सेल्स इंडिपेंडेंट फैक्टर है एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स इज अ डिपेंडेंट फैक्टर, तो दोस्तों सेल्स अगर 10% से चेंज हुआ या 20% से चेंज हुआ या एक्स परसेंट से चेंज हुआ तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स कितने परसेंट से चेंज होगा, दैट इज कॉल्ड एज ऑपरेटिंग लेवरेज, बराबर। इसका आंसर हमें कौन देगा, इसका आंसर हमें देगा ऑपरेटिंग लेवरेज। आई होप एक बैकग्राउंड, एक मीनिंग ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज क्लियर है, बट वो अच्छे से समझेंगे इन दिस पर्टिकुलर एग्जाम्पल, ओके, क्लियर टिल नाउ। चलो अब आगे बात करते हैं दोस्तों, आफ्टर अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग ऑफ कोर्स एक एग्जाम्पल भी करेंगे, जैसे यू कैन सी ऑन द स्क्रीन एक एग्जाम्पल भी करेंगे, ओके। ऑल्सो आई हैव द फॉर्मूला फर्स्ट हियर, बराबर। फॉर्मूला टू कैलकुलेट, ओके, फॉर्मूला टू कैलकुलेट ऑपरेटिंग लेवरेज इज कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन EBIT। दोस्तों फॉर्मूला टू कैलकुलेट ऑपरेटिंग लेवरेज इज कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन EBIT। दूसरा भी फॉर्मूला है परसेंटेज चेंज इन EBIT अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स, बिकॉज इट कंपेयर्स टू वेरिएबल्स, दैट इज EBIT एंड सेल्स। तो दोस्तों ऑपरेटिंग लेवरेज इज इक्वल टू परसेंटेज चेंज इन EBIT अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स। चलो तो अब सर ये सब क्या है, प्लीज एक्सप्लेन अस विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल, सो हमें अच्छे से समझे, आइए समझते हैं अच्छे से, ओके। अब एज यू कैन सी दिस इनकम स्टेटमेंट, लेट अस से एक इनकम स्टेटमेंट में, दोस्तों मैंने यहाँ पे एग्जांपल सिर्फ EBIT तक लिया है क्योंकि ऑपरेटिंग लेवरेज EBIT पे खत्म हो जाता है, ओके, बट फाइनेंशियल लेवरेज कंबाइंड लेवरेज के लिए पूरा इनकम स्टेटमेंट चाहिए हमें, ओके। तो चलो शुरू करते हैं विद दिस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज का एग्जांपल। ऑपरेटिंग लेवरेज एक एग्जांपल लेते हैं सबसे पहले इनकम स्टेटमेंट, ओके, एक एग्जांपल लेते हैं सबसे पहले इनकम स्टेटमेंट का। लेट अस से सेल्स ऑफ अ कंपनी आर 2 lakh rupees एज यू कैन सी, ओके। वेरिएबल कॉस्ट इज 60,000, ओके, वेरिएबल कॉस्ट कितना 60,000। उसके बाद कॉन्ट्रीब्यूशन जो हमें मिलेगा वो होगा 1,40,000, बराबर। लेट अस अज्यूम फिक्स कॉस्ट टू बी 42,000, तो दोस्तों EBIT जो हमें मिलेगा दैट विल बी 98,000, बराबर। एक सिंपल क्वेश्चन लिया, एक सिंपल एग्जांपल लिया है, 2 लैक्स माइनस 60 ऑफ वेरिएबल कॉस्ट गिव्स यू कंट्रीब्यूशन ऑफ 1,40,000 माइनस फिक्स कॉस्ट ऑफ 42 विल गिव यू EBIT ऑफ 98,000। आई होप टिल नाउ इट इज, देयर इज नो डाउट, ओके। नाउ उसके बाद अब क्या करेंगे पता है, अब जो इंडिपेंडेंट फैक्टर होता है ना दोस्तों, जो इंडिपेंडेंट फैक्टर होता है दैट इज सेल्स, एज यू गाइस आइडेंटिफाइड दैट प्रॉपरली, तो जो सेल्स है ना उसको एक काम करते हैं 10% से चेंज करते हैं, बराबर। लेट अस चेंज द सेल्स बाय 10%, ओके। सो सेल्स आर चेंजिंग बाय 10%, बराबर, ये माइंड में रखना, वी विल कम बैक टू दिस वेरी सून। सेल्स को हम 10% से चेंज करने वाले हैं, बट बिफोर दैट, बिकॉज हमारे पास वो ग्रीन में जो लिखा है, राइट, दिस इज द ओरिजिनल क्वेश्चन, दिस इज द ओरिजिनल एग्जाम्पल,
तो ये जो ग्रीन में हमारे पास है इसका हम ऑपरेटिंग लेवरेज कैलकुलेट कर सकते हैं. नाउ आई टोल्ड यू व्हाट इज द फॉर्मूला टू कैलकुलेट ऑपरेटिंग लेवरेज. द फॉर्मूला टू कैलकुलेट ऑपरेटिंग लेवरेज दोस्तों इज कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी. बराबर. अब कितना कॉन्ट्रीब्यूशन दिख रहा है एग्जाम्पल में. एग्जाम्पल में सर वी कैन सी कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ 140,000 एंड ईबीआईटी ऑफ 98,000. तो ठीक है, आइए कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ 140 डिवाइड बाई ईबीआईटी ऑफ 98,000 के नाइ से ऑपरेटिंग लेवरेज इज 1.4286:1. बराबर. 140,000 डिवाइड बाई 98,000 दोस्तों 1.4286 इज द आंसर. इज टू वन करके हम लिखेंगे. आई विल एक्सप्लेन द मीनिंग. बट इज दिस कैलकुलेशन क्लियर टू ऑल. 1.4286:1. अब सर व्हाट डू यू मीन बाय इज टू वन. दोस्तों इज टू वन का मतलब होता है दैट देयर इज अ 1% चेंज इन सेल्स. मतलब सर इफ सेल्स चेंजेस बाय 1% द ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स विल चेंज बाय 1.4286%. बराबर. तो इसीलिए सी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज. ऑपरेटिंग लेवरेज हमें क्या शो करेगा दोस्तों. ऑपरेटिंग लेवरेज विल शो कि अगर एक इंडिपेंडेंट फैक्टर सेल्स चेंजेस बाय एक्स परसेंट, बाय हाउ मच विल द डिपेंडेंट फैक्टर ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स विच इज डिपेंडेंट ऑन सेल्स चेंज. बराबर. तो अगर हमारा सेल्स चेंजेस बाय 1%. बराबर. ये आंसर 1.42861 का मतलब क्या है सर. 1.4286:1 का मतलब क्या है सर. तो इसका मतलब है दोस्तों अगर सेल्स 1% से चेंज हुआ तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स 1.4286% से चेंज होगा. ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स 1.4286% से चेंज होगा. बराबर. अब याद है हमने क्या डिस्कस किया था कि हम सेल्स को 10% से चेंज करने वाले हैं. हम सेल्स को 10% से चेंज करेंगे. सो इफ आई अज्यूम दोस्तों यही फॉर्मूला. दूसरा एक फॉर्मूला जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, ऑपरेटिंग लेवरेज इज इक्वल टू परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स. ऑपरेटिंग लेवरेज इज इक्वल टू परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स. जैसे आपको दिख रहा है, कैन आई से ऑपरेटिंग लेवरेज का आंसर इज 1.4286. बराबर. परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी कितना है. परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी इज दैट इज व्हाट वी आर सपोज टू कैलकुलेट. सो ऑपरेटिंग लेवरेज का आंसर इज 1.4286. बराबर. इज इक्वल टू परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी तो हमें ढूंढना है अपॉन 10% चेंज इन सेल्स. हमने ऑलरेडी अज्यूम करके रखा है. सो दोस्तों इफ यू कैलकुलेट परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी का आंसर आएगा 14.286%. बराबर. ये तो सर फॉर्मूला हो गया. फॉर्मूला तो हमको समझा, फॉर्मूला तो हमको क्लियर है, बट हाउ कैन यू प्रूव दिस इन द इनकम स्टेटमेंट. तो चलिए दोस्तों जैसे मैंने बोला था, वी आर गोइंग टू चेंज द सेल्स बाय 10%. वी आर गोइंग टू चेंज द सेल्स बाय 10%. तो चलो शुरू करते हैं. लेट अस चेंज द सेल्स बाय 10%. ओके. तो सेल्स हमारा पहले कितना था, 2 lakhs. दिस इज गोइंग टू चेंज. लेट अस इंक्रीज द सेल्स बाय 10%. तो चलो सेल्स जो 2 lakhs था, इफ दिस इंक्रीजेस बाय 10%, Can I say sales becomes 2,20,000. बराबर. अब दोस्तों याद करो वेरिएबल कॉस्ट का कॉन्सेप्ट. वेरिएबल कॉस्ट विल इंक्रीज विथ रिस्पेक्ट टू चेंज इन सेल्स. मतलब जैसे जैसे नंबर ऑफ यूनिट्स प्रोड्यूस या सोल्ड बढ़ेगा, वैसे वैसे वेरिएबल कॉस्ट भी बढ़ेगा. ऑफकोर्स प्रपोर्शनेटली बढ़ेगा. सो अगर वो 10% से चेंज हो रहा है सेल्स, तो वेरिएबल कॉस्ट भी 10% से चेंज होगा. अगर 10% से सेल्स चेंज हो रहा है तो वेरिएबल कॉस्ट भी 10% से चेंज होगा. सो वेरिएबल कॉस्ट विल चेंज बाय 10% एंड दैट विल बिकम 66,000. बराबर. अगर वो 10% से बढ़ रहा है तो ये भी 10% से बढ़ेगा. ओके. सो वेरिएबल कॉस्ट बिकम 66. सो 220 में से 66 माइनस करोगे दोस्तों तो आपको मिलेगा कॉन्ट्रीब्यूशन. इफ यू क्लोजली ऑब्जर्व 1,40,000 प्लस 10% करोगे ना तो भी 154 ही आएगा. ऑफकोर्स बिकॉज अगर दोनों फैक्टर्स कॉन्ट्रीब्यूशन के ऊपर वाले दोनों फैक्टर्स अगर 10% से चेंज हो रहे हैं, सो कॉन्ट्रीब्यूशन विल ऑब्वियसली चेंज बाय 10%. बराबर. अब याद करो फिक्स कॉस्ट. फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट इज द कॉस्ट विच डज नॉट चेंज विथ एवरी एडिशनल यूनिट यू मैन्युफैक्चर और सेल. बराबर. फिक्स कॉस्ट दोस्तों चेंज नहीं होता, तो इसीलिए फिक्स कॉस्ट विल रिमेन द सेम, दैट इज 42,000 एंड द रिजल्टेंट प्रॉफिट विल बी 1,12,000. बराबर. द रिजल्टेंट प्रॉफिट विल बी 1,12,000. बराबर. ये तो हमारा एग्जाम्पल है. अब तक मैंने कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, दिस इज जस्ट अ सिंपल कैलकुलेशन. बट नाउ लेट अस अंडरस्टैंड दोस्तों फॉर्मूला के हिसाब से व्हाट शुड बी अवर परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी इफ सेल्स चेंज बाय 10%.
इफ सेल्स आर चेंजिंग बाय 10% तो मेरा ईबीआईटी कितने से चेंज होना चाहिए? फॉर्मूला के हिसाब से सर 14.286%, सर फॉर्मूला के हिसाब से 14.286% से चेंज होना चाहिए, बराबर। तो दोस्तों लेट अस कैलकुलेट द परसेंटेज चेंज इन ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स। तो दोस्तों लेट अस कैलकुलेट परसेंटेज चेंज इन ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स। चलो तो परसेंटेज चेंज इन ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स हम कैसे कैलकुलेट करेंगे सर? सबसे पहले परसेंटेज चेंज इन ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स वी विल कैलकुलेट बाय अ फॉर्मूला, परसेंटेज चेंज इज इक्वल टू न्यू वैल्यू में से माइनस करेंगे पुराना वैल्यू, तो न्यू वैल्यू माइनस पुराना वैल्यू अपॉन पुराना वैल्यू इंटू 100 अपॉन पुराना वैल्यू इंटू 100। तो सर बताओ ना कितने से चेंज होगा, न्यू वैल्यू कितना, न्यू वैल्यू ऑफ ईबीआईटी कितना? सर न्यू वैल्यू ऑफ ईबीआईटी 112,000। पुराना वैल्यू कितना सर? 98,000 डिवाइड बाय पुराना वैल्यू 98,000 इंटू 100। प्लीज कैलकुलेट करो दोस्तों, दैट इज 112,000 माइनस 98,000 ओके डिवाइड बाय पुराना वैल्यू 98,000 परसेंटेज। कैन आई से द आंसर टू दिस इज 14.286%। क्या ये मैजिक है? क्या ये मैजिक है? नहीं, ये दोस्तों ये लॉजिक है, बराबर। अब सबसे पहले EBIT, percentage change in EBIT as per the formula should be 14.286% if the sales change by 10%. If the sales are going to change by 10%, our EBIT will be changing by 14.286% as per the formula. And that we also proved, my dear friends, in the income statement. Income statement mein aapko dikh raha hai that yes, EBIT changes by 14.286% if the sales change by 10%. बराबर, दैट इज द मीनिंग ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज। ऑपरेटिंग लेवरेज शोज दैट अगर सेल्स एक्स परसेंट से चेंज होगा तो ईबीआईटी कितने परसेंट से चेंज होगा, एंड ईबीआईटी इन दिस एग्जांपल विल चेंज बाय 14.286% इफ द सेल्स चेंजेस बाय 10%। आई होप द कॉन्सेप्ट ऑफ ऑपरेटिंग लेवरेज इज क्लियर, बट माई एक्सप्लेनेशन इज नॉट डन, माई एक्सप्लेनेशन इज येट नॉट डन। ओके, अब ये तो हमें समझा सर, कैलकुलेशन वगैरह हमको सब कुछ समझ गया, बट नाउ You just explained only one meaning till now, बराबर। I told you, leverages का दो meaning है, leverages का दो meaning है। अच्छा, by the way, ये 14.286% हम यहाँ पे लिख सकते हैं। Okay, now, दोस्तों leverages का दो meaning है, मैंने बताया था कि अगर sales change होता है x percent, तो operating profits कितने से change होगा, बराबर। That is the meaning of operating leverage, that is just one meaning of operating leverage. दूसरा meaning है to take advantage of something. अब दोस्तों अगर हम ध्यान से देखें, बराबर सर ऐसा क्यों हुआ, अगर सेल्स 10% से बढ़ रहा है तो सर क्यों ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स 14.286% से बढ़ रहा है? सर व्हाई ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स इंक्रीज बाय अ हायर प्रोपोर्शन एज कंपेयर टू चेंज इन सेल्स? सर व्हाई डज दिस हैपन? तो दोस्तों द आंसर इज वेरी सिंपल, इफ यू क्लोजली ऑब्जर्व द इनकम स्टेटमेंट, 2 लाख से 10% चेंज 220, ओके नो प्रॉब्लम। 60,000 10% चेंज 66,000, नो प्रॉब्लम, 10% चेंज इधर भी है। कंट्रीब्यूशन 10% चेंज भी है, बराबर। कंट्रीब्यूशन 140 प्लस 10% करोगे तो 154 आएगा, बराबर। तो कंट्रीब्यूशन तक एवरीथिंग इज स्मूथ, ऑल द फैक्टर्स विल चेंज बाय 10%, ऑल द फैक्टर्स विल चेंज बाय 10%, यस और नो? यस। द मेन गेम इज प्लेड बाय फिक्स्ड कॉस्ट, द मेन गेम इज प्लेड बाय फिक्स्ड कॉस्ट। सर क्यों ऐसा, फिक्स्ड कॉस्ट में क्या प्रॉब्लम है? फिक्स कॉस्ट चेंज नहीं होता। दोस्तों शांति से ट्राई टू अंडरस्टैंड, ट्राई टू फील दैट जब हर एक फैक्टर 10% से चेंज हो रहा है तो एक कॉस्ट चेंज नहीं हो रहा, एक कॉस्ट चेंज नहीं हो रहा। बिकॉज द कॉस्ट remains the same, it does not increase. दोस्तों cost बढ़ना is something negative, but because ये cost नहीं बढ़ रहा है वो negativity नहीं हो रही है। So that because the cost does not increase by 10%, or rather because the cost does not change, because the fixed cost refuses to change, the resultant profits are magnified. The resultant profits are magnified. सिंपली पहले 10% चेंज हो रहा है सब कुछ, बराबर। अब एक कॉस्ट बढ़ा नहीं,
अगर कॉस्ट भी फिक्स कॉस्ट भी 10% से बढ़ता तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स भी 10% से ही बढ़ता, बट फिक्स कॉस्ट बोला नहीं मैं बढ़ेगा नहीं बिकॉज आई एम इंडिपेंडेंट ऑफ द नंबर ऑफ यूनिट्स तो आई विल नॉट इंक्रीज. तो इन दैट केस दोस्तों इफ अ कॉस्ट डज नॉट इंक्रीज द रिजल्टेंट प्रॉफिट्स इंक्रीज बाय अ मैग्निफाइड इंपैक्ट. बराबर, जो रिजल्टेंट प्रॉफिट्स है उस पर मैग्निफाइड इंपैक्ट होता है. तो डोंट यू थिंक फिक्स कॉस्ट का नेचर ऐसा है दैट आई विल नॉट चेंज विद द चेंज इन सेल्स, आई विल नॉट चेंज विद द चेंज इन सेल्स. इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि ये फिक्स कॉस्ट विल रिमेन क्वाइट, इट विल नॉट चेंज विद द चेंज इन सेल्स. एंड उसी का तो हमने फायदा लिया है, उसी का तो हमने फायदा लिया. सर कैसे लिया? अरे दोस्तों अगर मैंने, अगर ये कंपनी ने 10% से अपना सेल्स बढ़ा दिया ना तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट 14.286% से बढ़ जाएगा. That is like taking an advantage of fixed cost remaining the same. That is like taking an advantage of fixed cost remaining the same. So that is all about operating leverage. Operating leverage kyun hua? Because of fixed operating cost, and that is fixed cost jo humko yahan pe dikh raha hai. Operating leverage takes place because of the fixed operating cost. Operating leverage takes place because of fixed operating cost. I hope this part is clear. तो ये था दोस्तों हमारा ऑपरेटिंग लेवरेज. बराबर, इन डिटेल व्हाई डज ऑपरेटिंग लेवरेज टेक प्लेस, ऑपरेटिंग लेवरेज शोज रिलेशनशिप बिटवीन विच टू वेरिएबल्स एंड ऑल सच थिंग्स. ओके, कंटिन्यूइंग फर्दर दोस्तों, ऑपरेटिंग लेवरेज तो डिटेल में हमने पढ़ लिया, बट एक फाइनल समरी अगर हम डिस्कस करें, बराबर अगर हम एक फाइनल समरी डिस्कस करें लेवरेज समरी. ओके, जस्ट कॉन्सेंट्रेट ऑन द लेवरेज समरी पार्ट. ओके, सबसे पहले डिस्कस करते हैं ऑपरेटिंग लेवरेज. सबसे पहले डिस्कस करते हैं ऑपरेटिंग लेवरेज. ओके, ऑपरेटिंग लेवरेज, फाइनेंशियल लेवरेज एंड कंबाइंड लेवरेज आर थ्री टाइप्स ऑफ लेवरेजेस. बराबर, ऑपरेटिंग लेवरेज दोस्तों शोज द रिलेशनशिप बिटवीन टू वेरिएबल्स सेल्स एंड ईबीआईटी. सेल्स एंड ईबीआईटी में से सेल्स इंडिपेंडेंट, ईबीआईटी डिपेंडेंट. बराबर, सेल्स इंडिपेंडेंट, ईबीआईटी डिपेंडेंट. अब सेल्स अगर इंडिपेंडेंट है तो इंडिपेंडेंट फैक्टर, इफ इंडिपेंडेंट फैक्टर चेंजेस बाय 10%, बाय हाउ मच विल द डिपेंडेंट फैक्टर ऑन दैट इंडिपेंडेंट फैक्टर चेंज. सो ऑपरेटिंग लेवरेज शोज द रिलेशनशिप बिटवीन सेल्स एंड ईबीआईटी. इन द सेम वे दोस्तों फाइनेंशियल लेवरेज शोज द रिलेशनशिप बिटवीन ईबीआईटी एंड ईपीएस. फाइनेंशियल लेवरेज शोज द रिलेशनशिप बिटवीन ईबीआईटी एंड ईपीएस. ओके, ईबीआईटी एंड ईपीएस में दोस्तों ईपीएस इज द डिपेंडेंट फैक्टर ऑन ईबीआईटी. EBIT independent है, EBIT EPS में से EBIT independent है, EPS is the result of EBIT. तो दोस्तों, if this independent factor that is EBIT changes by 10%, let us say, by how much will the EPS change? That will be shown to us by financial leverage. And also combined leverage, अगर compare करें, combined leverage shows the relationship between sales and EPS. Sales and EPS, sales is the first factor of income statement. EPS is the last factor of income statement. अब अगर combined leverage consider करे तो independent variable that is sales, if sales changes by X percent, by how much will the EPS change? Right? That will be shown to us by combined leverage. दोस्तों जैसे operating leverage हमने discuss किया, it takes place because of fixed operating expenses या fixed operating cost, वैसे ही financial leverage is caused because of fixed financial cost. बराबर, fixed financial cost कौन से होते हैं सर? Fixed financial cost is interest and preference dividend. बराबर, interest that we pay on debt and preference dividend that we pay to preference shareholders. उसी के वजह से होता है financial leverage. Okay, and combined leverage is caused because of total fixed cost. दोस्तों combined leverage और कुछ नहीं बल्कि it is called as a combination leverage or the total leverage. मतलब operating and financial का combination is combined leverage. ऑपरेटिंग एंड फाइनेंशियल का कॉम्बिनेशन इज कंबाइंड लेवरेज. ओके, सो दोस्तों कंबाइंड लेवरेज इज कॉस्ड बिकॉज ऑफ टोटल फिक्स्ड कॉस्ट, दैट इज फिक्स्ड ऑपरेटिंग कॉस्ट एंड फिक्स्ड फाइनेंशियल कॉस्ट का कॉम्बिनेशन इज दैट कॉम्बिनेशन लेवरेज और कंबाइंड लेवरेज. इट इज कॉस्ड बिकॉज ऑफ टोटल फिक्स्ड कॉस्ट. ओके, नाउ द फॉर्मूला टू कैलकुलेट ऑपरेटिंग लेवरेज इज कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी. ओके, द फॉर्मूला टू कैलकुलेट ऑपरेटिंग लेवरेज इज कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी. The formula to calculate financial leverage is EBIT upon EBT, and the formula to calculate combined leverage is contribution upon EBT. Okay, this is the first set of formulae. सबसे पहले operating leverage का formula contribution upon EBT, financial leverage का formula EBIT upon EBT, combined leverage का formula contribution upon EBT. But अब दोस्तों point ये है, अगर preference dividend नहीं है तो ही हम ये formula use कर सकते हैं. मतलब सर
दोस्तों अगर आपके क्वेश्चन में प्रेफरेंस डिविडेंड है तो फाइनेंशियल लेवरेज एंड कंबाइंड लेवरेज का फॉर्मूला थोड़ा चेंज होगा। सर ऑपरेटिंग लेवरेज का चेंज क्यों नहीं होगा? क्योंकि दोस्तों प्रेफरेंस डिविडेंड इज अ फिक्स्ड फाइनेंशियल कॉस्ट, सो फिक्स्ड फाइनेंशियल कॉस्ट विल हैव एन इंपैक्ट ओनली ऑन द फाइनेंशियल लेवरेज, एंड बिकॉज फाइनेंशियल लेवरेज अफेक्ट हुआ तो नेचुरली कंबाइंड लेवरेज भी अफेक्ट होगा, बिकॉज कंबाइंड लेवरेज इज द कॉम्बिनेशन ऑफ ऑपरेटिंग एंड फाइनेंशियल लेवरेज, बराबर। तो सर अगर प्रेफरेंस डिविडेंड है तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? दोस्तों अगर प्रेफरेंस डिविडेंड क्वेश्चन में दिया है देन फाइनेंशियल लेवरेज इज इक्वल टू ईबीआईटी अपॉन ईबीटी माइनस प्रेफरेंस डिविडेंड डिवाइड बाय 1 माइनस टैक्स, बराबर। एंड कंबाइंड लेवरेज विल बिकम कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन ईबीटी माइनस प्रेफरेंस डिविडेंड डिवाइड बाय 1 माइनस टैक्स। सो दीज आर द फर्स्ट सेट ऑफ फॉर्मुले टू कैलकुलेट ईच एंड एवरी लेवरेज। बट अगर परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला जानना है सो इट इज समथिंग लाइक दिस, ओके। परसेंटेज चेंज वाला फॉर्मूला इज समथिंग लाइक दिस, ओके। ऑपरेटिंग लेवरेज इज इक्वल टू परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स। फाइनेंशियल लेवरेज इज इक्वल टू परसेंटेज चेंज इन ईपीएस अपॉन परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी। एंड कंबाइंड लेवरेज इज इक्वल टू परसेंटेज चेंज इन ईपीएस अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स। दोस्तों ये तीनों फॉर्मूला याद रखने का एक सिंपल एक ही फॉर्मूला याद रखो, परसेंटेज चेंज इन डिपेंडेंट वेरिएबल अपॉन परसेंटेज चेंज इन इंडिपेंडेंट वेरिएबल। सर मतलब दोस्तों ऑपरेटिंग लेवरेज कौन से दो फैक्टर्स का रिलेशनशिप दिखाएगा? ऑपरेटिंग लेवरेज शोज द रिलेशनशिप बिटवीन सेल्स एंड ईबीआईटी। सेल्स इज इंडिपेंडेंट, ईबीआईटी इज डिपेंडेंट ऑन सेल्स, बराबर। तो परसेंटेज चेंज इन डिपेंडेंट वेरिएबल दैट इज परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी अपॉन परसेंटेज चेंज इन इंडिपेंडेंट वेरिएबल दैट इज सेल्स। तो परसेंटेज चेंज इन डिपेंडेंट, डिपेंडेंट अपॉन इंडिपेंडेंट, बस इतना ध्यान में रखो, डिपेंडेंट अपॉन इंडिपेंडेंट। अगर इतना याद रख लिया तो यू कैन रिवाइज ऑल द थ्री फॉर्मूले वेरी सिंपल इजीली इफ यू रिमेंबर कि कौन सा लेवरेज कौन से दो फैक्टर्स को कंपेयर करता है। फॉर एग्जाम्पल ऑपरेटिंग लेवरेज इज इक्वल टू डिपेंडेंट अपॉन इंडिपेंडेंट, तो डिपेंडेंट कौन सा है? ऑपरेटिंग लेवरेज दो फैक्टर्स सेल्स एंड ईबीआईटी, तो सेल्स इज इंडिपेंडेंट, ईबीआईटी इज डिपेंडेंट। तो परसेंटेज चेंज इन डिपेंडेंट दैट इज ईबीआईटी अपॉन परसेंटेज चेंज इन इंडिपेंडेंट दैट इज सेल्स, बराबर। अगर फाइनेंशियल लेवरेज याद है कौन से दो फैक्टर्स को कंपेयर करता है? इट कंपेयर्स द ईपीएस एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स और ईबीआईटी, तो ईबीआईटी इंडिपेंडेंट, ईपीएस इज डिपेंडेंट ऑन ईबीआईटी, बराबर। तो डिपेंडेंट पहले आएगा दैट इज ईपीएस अपॉन इंडिपेंडेंट दैट इज ईबीआईटी, बराबर। सो परसेंटेज चेंज इन ईपीएस अपॉन परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी। एंड लास्टली दोस्तों कंबाइंड लेवरेज कंपेयर्स सेल्स एंड ईपीएस, सेल्स इंडिपेंडेंट, ईपीएस इज डिपेंडेंट ऑन सेल्स। तो परसेंटेज चेंज इन ईपीएस अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स दैट इज अगेन डिपेंडेंट अपॉन इंडिपेंडेंट, बराबर। ऑल दीज आर द फॉर्मूले टू कैलकुलेट वेरियस लेवरेजेस, ओके। ऑल दीज आर द फॉर्मूला टू कैलकुलेट द रिस्पेक्टिव लेवरेजेस, बराबर। एंड लास्टली दोस्तों एक रिलेशनशिप है अमंग ऑल द थ्री लेवरेजेस, दैट इज कंबाइंड लेवरेज इज इक्वल टू ऑपरेटिंग लेवरेज इनटू फाइनेंशियल लेवरेज। CL is equal to OL into FL, बराबर। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों अगर मैं फर्स्ट सेट ऑफ फॉर्मूले कंसिडर करूँ, सो कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन ई बी आई टी मल्टीप्लाइड बाई ई बी आई टी अपॉन ई बी टी विल गिव यू कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन ई बी टी। क्यों? क्योंकि ये ई बी आई टी और ये ई बी आई टी कट हो जाएगा, तो द रिमेनिंग इज कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन ई बी टी विच इज नथिंग बट कंबाइंड लेवरेज, बराबर, ओके। दूसरा फॉर्मूला अगर देखें हम, परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स ओएल इनटू एफएल विल गिव अस सीएल, बराबर। सर ऐसा कैसे? बिकॉज यहाँ पे दोस्तों परसेंटेज चेंज इन ईबीआईटी निकल जाएगा, सो यू विल बी लेफ्ट विद परसेंटेज चेंज इन ईपीएस अपॉन परसेंटेज चेंज इन सेल्स विच इज इटसेल्फ कंबाइंड लेवरेज। सो दिस फॉर्मूला ऑल्सो स्टैंड्स ट्रू, बराबर। ये दोस्तों आपको एमसीक्यूज में काम आ सकता है, कंबाइंड लेवरेज इज इक्वल टू ऑपरेटिंग मल्टीप्लाइड बाई फाइनेंशियल लेवरेज, बराबर। सो विद दिस माय डियर फ्रेंड्स वी फिनिश द एंटायर रिवीजन ऑफ योर फर्स्ट चैप्टर दैट इज लेवरेजेस। इससे लेवरेजेस का रिवीजन खत्म हुआ। आई होप दिस वीडियो विल बी हेल्पफुल एंड सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच।